ये सिर्फ नंबर नहीं, आपके फेफड़ों का भविष्य है। प्रदूषण का स्तर जब बढ़ता है तो यह फेफड़ों की लाइनिंग को डैमेज करता है। इससे खांसी, सीटी की आवाज और सीने में जकड़न महसूस हो सकती है। अस्थमा और सीओपीडी जैसी पुरानी बीमारियां भड़क सकती हैं। बाहर निकलते समय आपकी पहली ढाल है N95 मास्क। सुनिश्चित करें कि मास्क ढंग से फिट हो, नाक और ठुड्डी को पूरी तरह ढके, कोई गैप न रहे। साधारण सर्जिकल मास्क प्रदूषण के कणों को रोकने में असरदार नहीं है। कब बाहर न जाएं? सुबह और शाम स्मॉग का पीक टाइम होता है, जब हवा की गुणवत्ता सबसे खराब होती है। भारी एक्सरसाइज को इंडोर जिम या घर के अंदर शिफ्ट करें। घर के अंदर भी वेंटिलेशन बैलेंस रखें। खिड़की दरवाजे पूरी तरह बंद न करें, लेकिन प्यूरिफायर चलाएं। धूल कम करें और सबसे ज़रूरी, घर में धूम्रपान बिल्कुल नहीं। अपने शरीर को हाइड्रेटेड रखने के लिए खूब पानी पिए और नेसल सलीन से नाक की सफाई में मदद मिल सकती है। खासकर अस्थमा के मरीज अपने इन्हेलर और स्पेसर को डॉक्टर की प्लानिंग के अनुसार इस्तेमाल करें। अगर अचानक सांस फूलना, बात न कर पाना या होंठ और उंगलियां नीली पड़ना शुरू हो जाए तो यह एक मेडिकल इमरजेंसी है। तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें या नज़दीकी अस्पताल जाएं। बच्चों और बुजुर्गों का खास ध्यान रखें, क्योंकि उनकी इम्यूनिटी और फेफड़े ज़्यादा संवेदनशील होते हैं। SRS हॉस्पिटल में हम स्पायरोमेट्री, चेस्ट एक्सरे और पल्मोनरी कंसल्टेशन की सुविधा देते हैं। हमारी टीम एलर्जी और एस्थमा मैनेजमेंट प्रोटोकॉल्स में आपकी मदद करती है। CPA स्मॉग सीजन सर्वाइवल सीरीज़ के अगले महत्वपूर्ण एपिसोड्स मिस न हों। अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं।